दुनिया के ऐसे जानवर जिन्हें कुदरत ने दी है खतरनाक आवाजें, जिन्हें आप पहली बार सुनेंगे। नंबर 1, ब्लैक मंकी। इस बंदर की आवाज सुनकर आपको लगेगा जैसे किसी ने आपकी पीठ पर जोर से थप्पड़ मारा हो। नंबर 2, शुभील। जब ये चलता है तो आपको ऐसा लगेगा जैसे आपके पास कोई बंदूक है और आप हर कदम पर गोली छोड़ते जा रहे हैं। नंबर 3, मार्मोट। ये आवाज सुनकर तो हैं? ये क्या हो गया? ये क्या सुन रहा हूँ मैं? सॉरी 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 भारी मिस्टेक हो गया सर। आवाज सुनकर तो आपको लगेगा जैसे किसी ने आपके कान के पास बम फोड़ दिया हो। अब आए ना लाइन पे।